Good morning, students. How are you all? So today, myself, Pooja Arora, and I'm going to start with the reader, English reader. Fine. And this is the lesson number 3. The name of the chapter is The Dragon That Brought Water. You all know dragon. What do you mean by dragon? You all have seen in the television also. There is dragon, Jurassic Park, movies are there nowadays. Fine. So this dragon is in the movies also. So we are going to start, and this is the chapter for class 4th. The name of the chapter is The Dragon That Brought Water, and it is from your book Together with Essence Term 3. It is from your book Together with Essence Term 3. I hope you will enjoy this chapter. So sit quietly and listen to this video very carefully. It's very, very interesting. It's an amazing story. You all will love it, and you will feel like reading it again and again. Fine. So let us proceed further with the chapter. So this is the chapter. This is chapter number 3, The Dragon That Brought Water. It's very, very interesting story. So let us proceed further. Read and rejoice. And it is given on page number 2424. It is given on page number 2424 in your book. Okay. So let us start now. So read and rejoice. All of you be careful and listen to it very carefully. Once upon a time, there was a large rock in the gentle meadows of a small valley in the hills. Ek samay ki baat hai ki ek bahut badi chattan hoti thi. Rock means chattan. In the gentle meadows. Meadows means ghaas ka maidan. Bahut bada ghaas ka maidan hota tha. Wahan pe ek bahut badi se chattan hoti thi. Of a small valley. Valley means ghati. In the hills. Hills means pahad. So, ek bahut badi chattan hoti thi in the rock of valley. Fine. In a small valley in hills. It looked like the sleeping dragon. Aur wo dikhti kaise thi? Jaise dragon so raha hai. Like a sleeping dragon. Fine. The children loved to frolic. What do you mean by frolic? Frolic means they used to pass their time. They used to play over there. That was their favorite spot. बहुत ही मतलब एक जिस चीज को हम बहुत पसंद करते हैं और वहां पे बार बार जाना पसंद करते हैं. That means frolic. Means वो वहां पे उछलते थे, कूदते थे और खेलते थे. And chatter around this rock. और chatter means बकबक करना, एक दूसरे से बातचीत करते थे. Around this rock. कहां पे? उस rock के पास जहां पे dragon की shape बनी हुई थी, जहां पे dragon सो रहा था. You all can look in the picture over here. This is the shape of the dragon on the rock, and the students are playing over here. So the children knew it was a dragon. और उन्हें पता था कि ये dragon है, कि ये dragon है. It was in the shape of dragon. Even the grown-ups. Grown-up means adult. Grown-up means adults. The dogs and cats and birds knew it was a dragon. Grown-up adults ko bhi pata tha, dogs ko bhi pata tha, cats ko bhi pata tha, birds ko bhi pata tha ki wo dragon hai. But nobody was scared. Scared means darna. Dara hua. Koi bhi usse darta nahi tha. Of it, as it never moved from its place. Kyunki vah apni jagah se kabhi bhi nahi hilta tha. So nobody was scared of it. They would poke. Poke means usko bar bar tang karte the. Bar bar jate the wahan pe, kuch bhi shaitaniya karte the. Poke sticks, lakdiyon se, at it and hanging their wet boots. Jaise hum sardiyon mein boots pehante hain na, gum boots. To wo kya karte the? Wahan pe jaake apne jo geele gum boots hote the barish wale, wo bhi latka dete the. On its ears, uske kaan ke paas. But it did not mind in the least. फिर भी उसको कोई फर्क नहीं पड़ता था, ड्रैगन को कोई फर्क नहीं पड़ता था. द वुमेन फ्लॉक्स. फ्लॉक्स मीन्स ग्रुप ऑफ. देर वर सो मेनी वुमेन मीन्स देर वर सो मेनी फ्रेंड्स. बहुत सारी औरतें थी, उनका एक ग्रुप था. बहुत सारे फ्रेंड्स थे आपस में, उनका एक ग्रुप था. जैसे औरतें होती है, जैसे उनका झुंड होता है एक साथ. वुड समटाइम्स चॉप ट्विंग्स. चॉप ट्विंग्स मीन्स लकड़ियां काटना. चॉप मीन्स चॉपिंग करना, काटना. ट्विंग्स टहनिया काटती थी वो वहां जाके. फॉर फायर वुड, आग जलाने के लिए. ऑन इट्स लेजली ड्रॉपिंग. ड्रॉपिंग मीन्स लटकी हुई. ड्रॉप लटकना. ड्रॉपिंग मीन्स लटकी हुई टेल. जो उसकी यहाँ पे लंबी सी टेल लटकी हुई थी, वहां जाके वो
टहनियां भी काटती थी बिकॉज इट वॉज जस्ट एट द राइट हाइट, क्योंकि वो ही सबसे लंबी टेल थी जो सबसे ज्यादा हाइट पे थी, है ना, सबसे ज्यादा हाइट पे थी। वहां पे औरतें जाके लकड़ियां काटती थी किसके लिए, आग जलाने के लिए, बिकॉज इट वॉज जस्ट एट द राइट हाइट। द वीवर्स, वीवर्स कौन होते हैं, जो बुनते हैं ना, स्वेटर बुनते हैं, वीव करते हैं, वीवर्स वुड ऑफन स्पिन शीप फ्लीस ऑन इट्स स्पाइक्स। ऑफन स्पिन, स्पिन शीप, शीप देखिए आपने, फ्लीस, फ्लीस मीन्स जो वूल, ऊन होती है ना, ऊन से कवर्ड होता है, जैसे हम गोला बनाते हैं ना वहां पे, तो वुमन क्या करती थी, वहां पे चली जाती थी, उसके बिल्कुल स्पाइक्स, ये देखो ये स्पाइक्स होते हैं, तो चोंच निकली हुई है, कोने होते हैं ना, ये ड्रैगन की स्पाइक्स हैं, ऊपर वाले कोने, तो वहां पे चली जाती थी और वहां पे जाके ऊन ले जाती थी और वहां पे उसको स्पिन करती थी, चक्रा चलाती थी, ऊन बनाती थी वहां पे, फाइन। सो द वुमन यूज टू डू दैट ओवर देयर, दे यूज टू वुड, द वीवर्स वुड स्पिन, ऑफन स्पिन शी फ्लीस ऑन इट स्पाइक्स, उसकी स्पाइक्स पर जाके करते थे, फाइन। सो हु यूज टू डू दिस एक्शन, द वुमेन, द वुमेन, दोज द वीवर्स, दोज हु वर प्रेजेंट ओवर देयर, दे यूज टू डू दिस काइंड ऑफ एक्शन, दे यूज टू गो एंड सिट ओवर देयर एंड दे यूज टू वीव ऑफन ऑन अ कूल नाइट, बहुत ठंडी हवा चलती थी, बहुत ठंडी रात थी, अंडर द स्टार्स, तारों के नीचे, द फ्लॉक्स, फ्लॉक्स अगेन देयर, फ्लॉक्स मीन्स द जनरल पीपल, दोज हु गो एंड सिट इन द पार्क्स, लाइक सो वुड शेयर देयर स्टोरीज, जाते थे वहां, बैठते थे तारों की छाव में और अपनी बातचीत करते थे और कहानियां एक दूसरे को सुनाते थे। अब किसके बारे में होती थी वो कहानियां, अबाउट हाउ द ड्रैगन गॉट देयर, कि वहां पे जो ड्रैगन है वो कैसे आया, दो नोबडी न्यू फॉर श्योर, लेकिन किसी को भी कोई श्योरिटी नहीं थी, बट वन थिंग दैट एवरीबडी एग्रीड ऑन, लेकिन एक बात थी जिसपे हर कोई मान गया था, वॉज अ स्मॉल सॉन्ग विच वॉज द ओनली थिंग दे हैड इनहेरिटेड, इनहेरिटेड मीन्स द थिंग्स विच वी रिसीव फ्रॉम आर एनसेस्टर्स, जो हमारे पूर्वज होते हैं, दादा दादाओं के दादा होते हैं, उनसे हमें ये चीज मिली थी, ये सॉन्ग उन्होंने सीखा था, उनसे रिसीव किया था, इनहेरिट किया था फ्रॉम देयर फोर फादर्स, फोर फादर्स, फोर फादर्स बेसिकली नोन एज इनसेस्टर्स, फोर फादर्स नोन एज इनसेस्टर्स, पूर्वजों। सो वॉट वॉज द सॉन्ग बेसिकली, यू ऑल कैन लुक ओवर हेयर, इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल सॉन्ग, यू विल लाइक इट। सो लेट अस स्टार्ट, वेन द ट्रबल विल बी हाई, वेन द ट्रबल विल बी हाई, द ड्रैगन विल फ्लाई, द ड्रैगन विल फ्लाई मीन्स जब मुसीबत ज्यादा हो जाएगी, जब मुसीबत बढ़ेगी, जब मुसीबत बढ़ जाएगी, उस टाइम क्या करेगा, ड्रैगन उठेगा, ड्रैगन विल फ्लाई, उठेगा और उड़ने लगेगा, इट विल स्प्रेड इट विंग्स, और अपने जो विंग्स हैं उसके पंख हैं वो फैला देगा, एंड डिग थ्रू इट्स बैक अ टाइनी स्प्रिंग, और क्या करेगा, डिग मीन्स खोदना, थ्रू इट्स बैक, अपनी बैक से अ टाइनी स्प्रिंग, टाइनी स्प्रिंग मीन्स ओवर हेयर द ड्रैगन विल ब्रिंग द स्प्रिंग सीजन, ड्रैगन क्या लेके आएगा, स्प्रिंग सीजन लेके आएगा, किससे, when there will be the trouble, this was the song which they inherited from their ancestors and this is basically their hope, un logo ki aasha hai jo log wahan pe reh rahe hain, un sab ki aasha hai ye, when the dragon will be high, jab sorry when the trouble will be high, jab musibat badh jayegi, the dragon will fly, dragon uthega, it will spread its wing, wo apne pankh phailayega, एंड डिग थ्रू इट्स बैक, और अपनी बैक से खोदेगा, किसे, क्या लेके आएगा, अ टाइनी स्प्रिंग, टाइनी स्प्रिंग मीन्स ही विल ब्रिंग द स्प्रिंग सीजन, ही विल ब्रिंग द स्प्रिंग सीजन, हु विल ब्रिंग द स्प्रिंग सीजन, ड्रैगन विल ब्रिंग द स्प्रिंग सीजन, फाइन, व्हेन द ट्रबल विल बी हाई, द ड्रैगन विल फ्लाई, द ड्रैगन विल फ्लाई, इट विल स्प्रेड इट्स विंग एंड डिग थ्रू इट्स बैक अ टाइनी स्प्रिंग, अ टाइनी spring, fine. So let us proceed further on the next page, this is page number 2525. You all can look over here in the picture, there are the people standing and everything is destroyed,
सब कुछ नष्ट हो गया, सब कुछ खत्म हो गया यहाँ से बिल्कुल ही. मीन्स देयर वॉज नो बडी इज दे ओवर हेयर टू एंजॉय. देयर इज ओनली अ रॉक ऑन विच ड्रैगन इज स्लीपिंग. देयर इज ओनली अ रॉक लेफ्ट ऑन विच ड्रैगन इज स्लीपिंग एंड दिस इज नो मोर देयर फेवरेट प्लेस. अब उनकी कोई ये फेवरेट स्पॉट भी नहीं है, उनकी फेवरेट प्लेस भी नहीं है ये अब उन लोगों की. बिकॉज नथिंग इज ओवर हेयर, एवरीथिंग गॉट वैनिश्ड, खत्म हो गया. नाउ लेट अस प्रोसीड फर्दर. द डे वेंट बाय स्लोली एंड क्वाइटली. और वो पूरा दिन बहुत प्यार से स्लोली स्लोली और बहुत शांत, हर कोई शांत था और वो पूरा दिन निकल गया. देयर हैड बीन नो रेन इन द वैली. और घाटी में कोई बारिश नहीं हुई, कोई बरसात नहीं थी. फॉर एज लॉन्ग एज द चिल्ड्रन कुड रिमेम्बर, जितना उन बच्चों को याद था. द वैली स्टार्टेड टू ड्राई. और जो घाटी थी वो सूखने लग गई. द लॉन्स हैड फेज्ड टू अ क्रिस्प बिस्किट कलर. और जो वहां पे लॉन्स थे, लॉन्स क्या होता है, जो ग्रास से कवर्ड एरिया थे, आपने देखा था ना प्रीवियस पिक्चर में, जो ग्रास से कवर्ड एरिया थे वो बिल्कुल क्या हो गए, बिल्कुल बिस्किट कलर के हो गए, बिल्कुल क्रिस्प. क्रिस्प होता है ना, जैसे अभी एक पॉट लेते हैं हम उसमें, ठीक है, उसमें मिट्टी डालते हैं, अगर आप उस मिट्टी में पानी नहीं देते तो उसमें क्या आ जाते हैं, दरारें आने लग जाती है ना. ऐसे ही यहाँ पे लैंड पे लॉन पे दरारें आने लग गई और सब ग्रीनरी हट गई वहां से. एवरीथिंग वॉज वैनिश एंड द फ्लावर्स ड्रॉप्ड देयर प्राउड हेड्स. प्राउड हेड्स मीन्स द ब्यूटिफुल फ्लावर्स. द ब्यूटिफुल फ्लावर्स दे ड्रॉप्ड देयर प्राउड हेड. जो पेड़ थे, जो सुंदर सुंदर फ्लावर थे वो भी झड़ गए. उनके जो सुंदर सुंदर पेटल्स थे वो सब गिर गए, सब ड्रॉप हो गए. द वैली टर्न्ड ब्राउनर ड्रायर एंड थर्स्टियर विद ईच पासिंग डे. और हर एक दिन, हर एक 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 दिन पास होता रहा और जो वहां की घाटी थी, जो वैली थी, वो बिल्कुल ब्राउन होती गई, बंजर खत्म होती गई, बिल्कुल सूख गई. एवरीबडी ग्रू वरिड. और हर कोई परेशान हो गया. दे कुड लुक अपवर्ड सर्चिंग फॉर द रेन क्लाउड्स इन द ब्लू क्लियर स्काई बट नन एवर केम. और वो क्या करते थे, वहां के लोग आराम से खड़े हो जाते थे और हर कोई देखता था ऊपर, बादलों की तरफ देखता था कि बारिश आएगी, अभी आएगी, बिल्कुल साफ आकाश होता था. बट नन एवर केम. और लेकिन बारिश बिल्कुल भी नहीं आई. द टेल ऑफ द ड्रैगन कैन नॉट बी ट्रू. वो सोचते थे, सेड वन ओल्ड मिसेस सोपरा. मिसेस सोपरा ने क्या बोला, जो ये टेल ऑफ द ड्रैगन है, जो तुम ये सब सोच रहे हो, ये सच नहीं है. इट कैन नॉट बी ट्रू. बट इट वॉज द होप विच वॉज इन देयर माइंड. लेकिन ऐसी एक आशा थी जो उनके मन में थी कि ये ऐसा सब सच होगा, ऐसा सब सच होगा और ये एक दिन सच होगा और ड्रैगन हमारी मदद करेगा, ये पानी लाने में, बारिश लाने में वो हमारी मदद करेगा. इट हैजंट मूव्ड एन इंच आई स्वेयर, रिप्लाइड देयर नेबर. जो उनके पड़ोसी थे, जो पड़ोस में रहते थे, उन्होंने भी बोला कि ये बिल्कुल नहीं हिलेगा, एक इंच भी नहीं हिलेगा, कसम से. स्वेयर क्या होता है, कसम से. इट वॉज नाउ टू हॉट फॉर द चिल्ड्रन टू प्ले आउट इन द सन. और अब तो बहुत ही ज्यादा धूप हो गई है और बारिश का कोई आसार नहीं है और ये सही नहीं है बच्चों के लिए बाहर खेलना. एंड दे वुड गैदर अंडर द शेड ऑफ द ट्रीज. फाइन द चिल्ड्रन, इट इज नॉट गुड नाउ टू गो आउटसाइड एंड दे वुड नॉट गैदर ओवर देयर अंडर द शेड ऑफ द ट्री. द ड्रैगन विल हेल्प अस सून, सेड वन ऑफ द चाइल्ड. तो एक बच्चे ने क्या बोला कि ड्रैगन हमारी मदद करेगा और जरूर वो हमारी मदद करेगा. वी आर श्योर ही विल. हम श्योर हैं वो करेगा. Nodded all in agreement. Agreement means जब कोई हम काम में हाँ करते हैं और nodded means अपना सर हिला के ऐसे nod करते हैं. A week went by with no change. और एक पूरा हफ्ता चला गया और कोई change नहीं था वहाँ. Everything was same over there. Meanwhile the children had a plan. और उसी समय उन बच्चों के दिमाग में एक plan था, एक योजना थी. They moved around the valley. और वो वैली घाटी के पास गए और वहां पे उसके आस पास घूमने लगे. Picking and plucking at the fading flower quietly. वो क्या करते थे, आराम से जाते थे वहां पे जो सूखे येलो कलर के घिरे हुए फूल थे उनको उठाते थे, तोड़ते भी थे जो प्लांट पे, वो फ्लावर्स प्लांट पे लगे हुए थे सूखे सूखे फूल, उनको तोड़ लेते थे और जो नीचे गिरे हुए थे उनको उठा लेते थे. Quietly and placed
एंड प्लेस्ड बंचेस अराउंड द ड्रैगन इन अ बिग सर्कल, और पूरे सर्कल में एक सर्कल की शेप में ड्रैगन के पास जाते थे और वहां पे रख देते थे. एंड डांस अराउंड इट, और वहां पे डांस करते थे. स्किपिंग, स्किपिंग मीन्स रस्सा कूदते हैं ना. एंड चैंटिंग द राइम, और वहां पे यही वाली राइम विच आई टोल्ड यू, दिस राइम, दिस सॉन्ग, दे यूज टू गो ओवर देयर एंड दिस दे चैंट द राइम दैट दे ऑल न्यू सो वेल, जो उन्हें सबको पता होती थी. When the trouble will be high, the dragon will fly. When the trouble will be high, the dragon will fly. Sorry, when the trouble will be high, the dragon will fly. It will spread its wing and dig through its back a tiny spring. This was everyone's favorite song and they used to sing this song over there. They used to stand over there around the dragon. They put the flowers around the dragon. They danced over there. They chant this rhyme. Chanting होता है मतलब बार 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 गाना एक चीज को. जैसे साधु संत क्या करते हैं, जो उनके वो होते हैं मंत्र होते हैं उनको चैंट करते हैं. सो दिस इज द देवर एवरी वंस फेवरेट राइम. सो नेक्स्ट इज लेट अस प्रोसीड फर्दर. दे लुकड अप एट द रॉक, और उन्होंने रॉक पे देखा, वहां पे देखा, ड्रैगन को देखा. नथिंग हैपेंड, कुछ भी नहीं हुआ. एवरीथिंग वॉज सेम, जस्ट अ स्ट्रॉन्ग ड्राई विंड पिक्ड अप सम फ्लावर्स. एकदम से तूफान आया, एकदम से हवा आई, और जो वहां पे फ्लावर्स रखे थे बच्चों ने वो उड़ गए, उठा लिए. एंड स्कैटर्ड देम देयर, और वो स्कैटर्ड मीन्स फैल गए, इधर उधर फैल गए. सडनली, अचानक से, अ स्टोनी ग्रे नॉस्ट्रिल्स ट्विच्ड. ट्विच्ड मीन्स इट सडनली मूव्ड क्विकली, एकदम से क्विक सी मूवमेंट हुई. जो ड्रैगन की नाक थी नोस्ट्रिल, वो एकदम से उठी और क्विक मूवमेंट हुई. आई सॉ समथिंग, क्राइड द स्मॉल बॉय. एक छोटा सा बच्चा रोने लगा और वो बोलता है मैंने कुछ देखा. दे ऑल स्टेयर्ड, और वे सब घूरने लगे. सारे बच्चे जो वहां पे प्रेजेंट थे वो सब घूरने लगे. एंड ईयर स्ट्रेच्ड, जो ड्रैगन के कान थे वो एकदम से खड़े हो गए, बहुत तेजी से एकदम से खड़े हो गए, स्ट्रेच हुए. एंड फ्लैप्ड, और फड़फड़ाने लगे. फ्लैप्ड मीन्स फड़फड़ाए. एंड द ग्राउंड बिगेन टू रंबल. रंबल क्या होता है? रंबल मीन्स आपने कभी देखा हो जब तूफान आ रहा होता है तो एकदम से रात में जब कभी ऐसे तूफान आता है तो गड़गड़ाने की आवाज आती है, थंडर साउंड आने लगा. दैट इज नोन एज रंबल. लुक, रन रन रन. सो एवरीबडी हु वॉज प्रेजेंट ओवर देयर दे स्टार्टेड रनिंग. वो एकदम से डर गए और भागने लगे. हर कोई कहता है एक दूसरे को चलो उठो और भागो भागो. लुक, रन रन रन. सो दिस इज अ ब्यूटिफुल स्टोरी, एन अमेजिंग स्टोरी. इट इज नॉट एंडेड ओवर हेयर ओनली, इट इज स्टिल नॉट द एंड. वी हैव ओवर हेयर द नेक्स्ट पेज. इट इज ऑन पेज नंबर 2626, द पेज नंबर 2626. फाइन, सो लेट अस प्रोसीड. द चिल्ड्रन डिस्प्रेड इन ऑल डायरेक्शन. दे ऑल स्प्रेड देमसेल्फ, फैल गए इधर उधर, डर गए वो अचानक से और इधर उधर चले गए. शाउटिंग एंड स्क्रीमिंग, और बहुत तेजी से चिल्लाने लगे. द रंबलिंग ग्रू एंड ग्रू, और वो जो साउंड थी फड़फड़ाने की, डरने की, वो बढ़ती रही. एंड द ड्रैगन रेज्ड इट्स स्लीपी हेड, और जो ड्रैगन सो रहा था वहां पे और उसने अपना सर उठाया एकदम से. इट गॉट ऑन टू इट्स फ्रंट फीट, जो उसके आगे वाले पैर थे उन पे वो उठ गया ड्रैगन. एंड स्टूड अप, और खड़ा हो गया. एंड स्ट्रेच, और जैसे हम सोते हैं एकदम से उठते हैं तो अपनी अंगड़ाई लेते हैं, ऐसे ही ड्रैगन ने अंगड़ाई ली, स्ट्रेच किया अपने आप को. इट ब्लिंक, अपनी आईज को ब्लिंक करते हैं ना ऐसे ऐसे बार बार. एंड लुकड अराउंड विद इट्स लॉन्ग लैश्ड आईज, जो उसकी बड़ी बड़ी आई लैशेज थी, पलके आई लैशेज होती है ना पलके, उनसे उन्होंने देखा. द ऑल्डर फ्लॉक वर अलार्म्ड बाय द स्क्रीम्स एंड सून द होल टाउन स्टूड एट द फुट ऑफ द हिल. और जो पुराने जमाने के लोग के वहां पे लोग रहते थे उन वो भी एकदम से हैरान हो गए, चिल्लाने लगे, और पूरा जो टाउन था, पूरा शहर था, वहां पे उठ गया वहां से और बहुत तेज भागने लगा और अपने पैरों पे. स्टेयरिंग अप एट द लार्ज बीस्ट, बीस्ट मीन्स एनिमल. They were looking over there at the
ड्रैगन विद माउथ वाइड ओपन, उनका मुंह खुला का खुला रह गया. द नॉइज एरप्टेड फ्रॉम द ड्रैगन, ड्रैगन के मुंह से आवाज आई जैसे वो उठा. मतलब एरप्टेड होता है, जैसे एरप्टेड मीन्स एक चीज मतलब एकदम से कुछ ब्रेकआउट होना सडनली. जैसे ही ड्रैगन उठा तो इतनी तेज की आवाज आई, अच इट स्नीज, अच अगेन इट स्नीज. तो ड्रैगन एकदम से जैसे स्नीज करते हैं ना, हम कोल्ड हो जाते हैं, हम स्नीजिंग आवाज आती है छींकने की, वैसे ही ड्रैगन एकदम से छींकने लगा. फाइन, सो दिस इज ऑल अबाउट टुडे. वी आर गोइंग टू फिनिश ओवर हेयर एंड वी विल कॉन्टिन्यू इन द नेक्स्ट लेक्चर द कम्प्लीट चैप्टर. आई एम नॉट गोइंग टू टीच यू. व्हाट यू डू, दिस इज द सस्पेंस, यू रीड द कम्प्लीट चैप्टर योरसेल्फ. देन इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल कम्प्लीट दिस चैप्टर. सो व्हाट्स योर होमवर्क इज, योर होमवर्क इज नाउ यू हैव टू रीड दिस लेसन. यू हैव टू रीड लेसन नंबर 3, द ड्रैगन दैट ब्रॉट वाटर. एंड यू ऑल रीड इट टिल पेज नंबर 27. You have to read it till page number 27. So in the next lecture, I am going to complete this chapter. Okay, that is for today. Thank you.